गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप ऑल आर फाइन एंड ऑल आर सेफ एट होम. वेलकम इन आर वीडियो स्टूडेंट्स. इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू कंटिन्यू आर चैप्टर नंबर 1, दैट इज आर एनवायरनमेंट. इन माय प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द बायोटिक कंपोनेंट एंड नाउ इन दिस वीडियो वी विल कंटिन्यू आर चैप्टर with new topic, that is abiotic environment. Abiotic components include physical conditions and non-living material that affect the growth, maintenance and reproduction of living components and can interact with each other. Water, air, light, temperature, soil and rocks etc. are example of non-living or abiotic components. Students, abiotic components means all the physical conditions and non-living materials means जो living things नहीं है, जो सांस नहीं ले सकते. Okay, non-living materials, these in physical condition and non-living material that affect the growth and maintenance of reproduction of living component. In physical condition से और non-living material से जो living component है उनकी life, उनकी maintenance, reproduction वो सभी affect होती है और non-living and living component आपस में interact करते हैं. Okay, and the abiotic components means water, air, light, temperature, soil and rocks. All these are example of abiotic components. These non-living components form physical or abiotic environment in nature. Okay, so all these are abiotic components. Now let us study about these abiotic environment one by one. First one is water. Water is essential for all survival and growth of living organism. Water हमारी जिंदा रहने के लिए, survive करने के लिए, growth करने के लिए ज़रूरी होता है. It's needed and used for drinking, bathing, cooking, etc. Daily purpose में, bathing, cooking में हमें water की ज़रूरत होती है. Animal plants can't survive without water. Everybody knows that without water animal and plants can't survive. It is used for irrigation the crops. Irrigation of crops means फसलों को पानी देना, फसलों की सिंचाई करना, तो उसके लिए water use करते हैं. Human and animals, other animals need water for different activities like household activities etc. Everybody knows that in every household works we have to use water. Without water no activities is possible. So in daily life, we use water in our different activities. Okay, students. Now, what is rainwater harvesting? Our next topic is rainwater harvesting. Rainwater harvesting is a way to collect rainwater when it rains. Means to collect rainwater. Rainwater को collect करना, इकट्ठा करना जब rain आती है. So this is known as rainwater harvesting. Rainwater can be stored above the ground or underground and then use later. Rainwater को store किया जाता है, collect किया जाता है above the ground, ground पर और ground के अंदर, ground के नीचे. ओके एंड देन यूज लेटर, और फिर बाद में उसको जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो उसका यूज़ किया जाता है. दिस हैपन्स नेचुरली इन ओपन रूरल एरियाज. हाउ एवर इन कंजेस्टेड मेट्रोपॉलिटन सिटीज वी नीड टू क्रिएट अ मेथड टू कैप्चर द रेन वाटर. रूरल एरियाज, ओपन एरियाज में बहुत ज़्यादा स्पेस अवेलेबल होता है, वहाँ पर पॉन्ड्स, रिवर्स होते हैं, तो वहाँ पर रेन वाटर को कलेक्ट किया जाता है और फर्दर फिर उसको रेन वाटर को यूज़ किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ के लिए. बट इन कंजेस्टेड मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में क्या होता है, स्पेस कम स्पेस अवेलेबल होता है. सो वहाँ पर रेन वाटर को कलेक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग इन वन सच मेथड्स. उसमें क्या होता है, रूफ पर जो रेन वाटर है उसको कलेक्ट किया जाता है और फिर पाइप के थ्रू उसको हम क्या करते हैं, ट्रांसफ़र कर देते हैं इन टैंक्स, पीट्स और स्मॉल
वेल्स. ओके, फर्स्टली रेन वाटर को कलेक्ट किया जाता है. ओके, रूफ पर कलेक्ट किया जाता है. सपोज दिस इज रूफ, यहाँ पर जो बारिश आती है उसके वाटर को कलेक्ट किया जाता है और उसके बाद पाइप के थ्रू वो नीचे ग्राउंड में डाला जाता है. अंडरग्राउंड टैंक्स, अंडरग्राउंड पिट्स, बड़े बड़े गहरे गड्ढे खोदे हैं और टैंक बनाए जाते हैं अंडर द ग्राउंड, ग्राउंड के नीचे, और वहाँ पर क्या करते हैं, रेन वाटर को कलेक्ट किया जाता है. ओके, सिंस द वाटर इज़ लाइकली टू गेट इम्प्योर, जो हम ग्राउंड में ऐसे वाटर को कलेक्ट करते हैं वो इम्प्योर हो जाता है. डैट्स वाई दिस शुड बी यूज फॉर हाउस होल्डर पर्पसेज ओनली आफ्टर फिल्ट्रेशन एंड प्योरीफिकेशन. डैट्स वाई उस वाटर को हम फिल्टर और प्योरीफाई करने के हाउस होल्ड एक्टिविटीज में यूज करते हैं. ओके, द रेन वाटर हार्वेस्टिंग कैन सप्लीमेंट फॉर रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर इन सिटीज एंड रेज द सब वाटर लेवल. रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जरूरत सिटीज में होती है क्योंकि इससे जब हमें वाटर की जरूरत होती है तो हम उसको यूज कर सकते हैं जो हमने रेन वाटर को कलेक्ट किया है. एंड ऑल्सो इट रेज द सब सॉयल वाटर लेवल, और इससे वाटर का लेवल, सब सॉयल वाटर लेवल भी इंक्रीज हो जाता है. नाउ वट इज द मीनिंग ऑफ सब सॉयल स्टूडेंट्स, दिस इज द ग्राउंड एंड दिस ग्राउंड लेयर, जहाँ पर सॉइल प्रेजेंट होती है डैट इज नोन एज टॉप सॉइल. ओके, डैट इज नोन एज टॉप सॉइल, और इस टॉप सॉइल के जो नीचे सॉइल होती है डैट इज नोन एज सब सॉइल. सो वाटर, रेन वाटर को अगर कलेक्ट करते हैं तो उससे सब सॉइल का वाटर लेवल इंक्रीज हो जाता है, और जिससे क्या बेनिफिट होता है, सब सॉइल मतलब जो सॉइल में जो प्लांट्स वगैरह लगते हैं उनके लिए उनको हेल्प मिल जाती है. मेंटेनिंग एंड इंक्रीजिंग ग्रीनरी, उससे प्लांट अच्छे ग्रो करते हैं क्योंकि प्लांट्स को वाटर मिल जाता है. ओके, इफ रेन वाटर इज नॉट कलेक्टेड इट फ्लोज डाउन टू द रिवर सिचुएटेड फार अवे थ्रू द ड्रेन्स एंड दस नॉट अवेलेबल फॉर इमीडिएट यूज. अगर रेन वाटर को कलेक्ट नहीं किया जाएगा तो ये रिवर्स में चला जाएगा एंड थ्रू द ड्रेनेज सिस्टम रिवर्स में चला जाएगा, एंड जब हमें इमीडिएट अचानक से जरूरत पड़ती है तो वो यूज़ करने के लिए अवेलेबल नहीं होता. बिकॉज अगर हमारे पास घर में रेन वाटर कलेक्ट होगा तो हम उसको इमीडिएट यूज़ कर सकते हैं. क्लियर, द रेन वाटर डेट फॉल्स ऑन द रोड्स और कंक्रीट एरियाज गोज इनटू द ड्रेन्स. द रेन वाटर दे फॉल्स इन अनट्रीटेड ग्राउंड सीप्स इनटू द ग्राउंड रिचार्जिंग द ग्राउंड वाटर. जो रेन वाटर रोड्स पर गिरता है वो थ्रू ड्रेन गोज इन टू द ड्रेन्स, वो ड्रेन्स में चला जाता है. ओके, और जो अनट्रीटेड ग्राउंड पर गिरता है वो हमारी जो ग्राउंड्स में सीप्स हो जाता है, मीन्स ग्राउंड उसको सोख लेता है और उससे क्या होता है, ग्राउंड वाटर इंक्रीज हो जाता है, रिचार्ज हो जाता है. ओके, द लेवल ऑफ अंडरग्राउंड वाटर इज इंक्रीज. द इनोवेटिव वाटर कलेक्शन मैथड्स नीड टू यूज डिफरेंट एरियाज टू कलेक्ट एंड यूज रेन वाटर. सो बहुत सारे ऐसे इनोवेटिव न्यू मैथड्स यूज किए जाते हैं जिससे हम रेन वाटर को कलेक्ट कर सकें और फिर उसको फर्दर हम यूज कर सकें. ओके, सो दिस इज अबाउट रेन वाटर हार्वेस्टिंग. यू हैव टू रीड दिस टॉपिक फ्रॉम योर बुक पेज नंबर 6. ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे.